everyone, this is your English educator Nidhi Arora. Welcome to the very session and I hope that you are in pink of your health. Now today's topic is going to be all about Bipin Chaudhary's Lapse of Memory Part 3rd. Right. So this story is for those of you who have ever experienced any sort of, you know, loss of memory per se, or lapse or relapse of memory for that matter. So just before starting off with the topic and before sprinkling in to the parts of today's session, I would love for you to just notify me as to that I'm live, audible and audible all at the same time. Live, audible and visible all at the same time. Just notify me. Give me a cheer. Give me some sort of confirmation just so, you know, I could get some kind of heads up that yes, I can pretty much see myself and I can hear myself pretty loud and clear also. Just let me know, okay? Meanwhile, we will just hang in there and get off with our show. Get the show going rather, okay? Chalo ji, start karte hain bacha bilkul without any further ado. Ab jaldi se pehle to ye dekh lete hain that what will we learn today? Aaj ab kya seekhenge, okay? Today we will be talking about the chapter that is in the pipeline, that is in the ongoing process, that is our ongoing process. और जो मेरा टॉपिक है ना बिपिन चौधरी लैप्स ऑफ मेमोरी, उसमें हमारा भी सर जो है अब बहुत ज़्यादा पजल्ड हो जाने वाला है, बिकॉज द स्टोरी हैज़ really turned its table around and who knows what now, okay? Who knows? Nobody knows. Nothing knows next now. अब आपको जो है बहुत सारी चीज़ों में सस्पेंस दिखेगा, बहुत ज़्यादा मैनिपुलेशन भी दिखेगी, राइट? अब हम इस चैप्टर को कैसे डिस्कस करेंगे, वर्ड टू वर्ड एक्सप्लेनेशन के साथ करेंगे, पार्ट थर्ड है, ओके? Now, before moving in, before proceeding further, let me just walk you through around some of the latest and exciting features on Unacademy Bacha. So on Unacademy Plus, if you really happen to bump into our Plus subscription, then do not forget to apply Nidhi01 code. I will write it down. I will jot down for you. The code simply reads NIDHI01, okay? Or else we can just reframe it like that. Just wait for a second and we will start off. I will rephrase the code, okay? So the code simply reads bacha NIDHI01, okay? Just hear me out properly. Ye jo code hai na beta, इस कोड को अगर आपने लगा डाला तो आपकी लाइफ हो जानी है जिंगल आला. कैसे भाई? दिस कोड बिकॉज विल स्ट्रेट अप टेक यू टू आर फ्लैट 10% ऑफ डिस्काउंट एंड थ्रू दिस कोड यू कैन ईजिली एस योर स्कूल एग्जाम्स विद अनअकैडमी. ओके, आई वाज जस्ट गोना गो एंड कम टू दैट, कम बैक टू दैट ओनली. अब जो है, स्पीकिंग ऑफ माई ओन सेल्फ, स्पीकिंग ऑफ माई इंट्रोडक्शन, लेट मी जस्ट वॉक यू थ्रू अराउंड माई सेल्फ, माई पास्ट हिस्ट्री, माई एजुकेशनल बैकग्राउंड, याडा याडा याडा. सो जस्ट ह्योर मी आउट, सिट बैक, रिलैक्स एंड यू नो फील एट होम. ओके, मीन वाइल आई विल जस्ट वॉक यू थ्रू अराउंड माई इंट्रोडक्शन. ओके, सो एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू माई नेम विच इज़ निधि अरोरा एंड आई एम योर इंग्लिश एजुकेटर ओनली ऑन अनअकैडमी, इंडियाज लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म. ओके, ऑनलाइन. Now, apart from my name, I have been in education space for about more than three years now. I'm an Inspire Scholar, a NET LS qualified, and I've written GMAT as well. In all of my years of experience in teaching, I have successfully mentored and taught more than 5,000 students till date, and the students were prominently coming from SSC and NDA backgrounds. Not only that, I have tried my hands on mischievous and little puddle of munchkin and happiness, like the children who are basically coming from state boards and CBSE board examinations. Okay, so if you are someone who is really and badly fighting for their CBSE and state board examinations, then this session is for you people. As my educational, speaking of my educational background, I have pursued my graduation in chemistry from Hansraj College, Delhi University, and my master's from Jamia Hamdard. Okay, so that's pretty much about myself. In case if you are more intrigued to know about my insights, my history and my likes, dislikes, then you've got to stick by the session in order to get acquainted and familiarized with this very educator of yours. Okay, chalo. On that note, I would love to talk upon a certain things now. Okay,
सो द थिंग्स बेसिकली आर, पहला हमारा फीचर है बग्स बाउंटी फीचर. आई विल जस्ट एनविसार्ज यू थ्रू अराउंड लाइक सम ऑफ द बेसिक फीचर्स ऑन अनअकैडमी दैट हैज़ बिन लॉन्च्ड लेटली. वन सच फीचर इज नेम्ड बाय बग्स बाउंटी फीचर. ये जो बग्स बाउंटी फीचर है ना, बग क्या होता है बेसिकली, कोई दिक्कत हो जाती है, क्यों बग क्रिएट करो, क्या बग क्या है ये यहाँ पे. ये बग जो है बिल्कुल आप नाम इसको दिया गया है, एज द टाइटल सेज इटसेल्फ, speaks for itself that it's an opportunity for all you learners to report any content which you may find inappropriate as per norms and laws, like in the video by our experts, or like as per the norms and laws, if any content hasn't been rightly said and spoken according to you, then now is the moment, now is your moment to show your sass, now is your time to report any of the content which you find inappropriate in the near future. And you can claim your prize for that reporting as well. Okay, अब जब भी आप report करोगे ना, उसके लिए जो form है सीधा सीधा description box में as it is given है, फटाफट से जाके उसको अवेल करो. आप किसी की प्रॉब्लम को, किसी की गलतियों को रेक्टिफाई कर रहे हो इज वन थिंग, बट मोर देन दैट यू विल बी गेटिंग रिवॉर्डेड फॉर दैट यू नो करेक्शन ऑफ मिस्टेक, देन यू आर एब्सोल्युटली अपलॉडेड फॉर दैट. ओके, इन अकॉर्डिंग्स टू दैट. सो जस्ट डू दैट, यू मे ट्राई योर लक एंड यू नो इफ समथिंग हैपेंस देन इवन बेटर फॉर यू. ओके, नाउ अब उसके बाद एक और बात कर लेते हैं. दूसरा फीचर है अनअकैडमी पे जिसका नाम है आस्क अ डाउट. आस्क अ डाउट फीचर में बच्चा आप अनलिमिटेड डाउट्स पूछ सकते हो किसी भी टॉपिक से, किसी भी नूक एंड कॉर्नर में बैठ के अपने कन्वीनियंस के हिसाब से किसी भी टाइम पर डाउट पूछ सकते हो. आपको हाई क्वालिटी वीडियो सोल्यूशन इंग्लिश हिंदी दोनों में मिलेगी, आपको क्वेश्चंस के एग्जैक्ट मैचेस मिलेंगे, आपको इंस्टेंट और एक्यूरेट सोल्यूशन लाखों क्वेश्चन का मिलेगा. इतना ही नहीं, आपको आपके होमवर्क में भी असिस्टेंस या फिर हेल्प मिलेगी, राइट. अब स्पीकिंग ऑफ विच, Here is what our procedure looks like. ये बहुत कोई rocket science procedure नहीं है, बहुत ही आराम आराम से हम लोग पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं. जब भी after you've logged in to our Unacademy learning app, आपको जो है download करना है Unacademy learning app. So after you are done doing that, make sure to log in or sign up on Unacademy learning app application. ये application है basically. अब इसमें करना क्या होगा आपको बेटा, ध्यान से देखना. Wait, I'll just guide you through. Yes. करना कुछ भी नहीं है बेटा, जो आपकी ये नॉट सो आधार कार्ड लुकिंग वाली फोटो है उसके नीचे आस्क अ डाउट पे आपने जाना है. उसके बाद आइदर यू टेक अ पिक्चर ऑफ दैट पर्टिकुलर डाउट और यू चूज इट फ्रॉम योर गैलरी. ओके, ये दो चीज़ों को टारगेट कर लो जहाँ से भी आपने अपना डाउट उठाया हुआ है, प्रोवाइडेड दैट योर डाउट शुड बी एलिजिबल इनफ एंड इट शुडंट बी हैंड रिटन. ओके, मेक श्योर दैट योर डाउट इज प्रिंटेड इन अ प्रिंटेड फॉर्म, बिकॉज हेलो वी डोंट वॉन्ट टू वॉच योर ब्यूटिफुल हैंड राइटिंग देयर. ओके, उसके बाद आपने क्या है, डाउट को क्लिक करने के बाद उसको क्रॉप कर देना, अच्छे से डाउट को चमका देना. ओके, मैम के कॉन्सेप्ट्स की तरह. उसके बाद एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट के अंडर डाल के कैटेगराइज कर देना कि हमारा मैथमेटिक्स का डाउट है, सोशल साइंस का, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सिविक्स, जो भी आपका डाउट है. उसके बाद हैंग इन देयर, सेट बैक, रिलैक्स एंड यू विल बी रिसीव्ड विद द टॉप नॉट सोल्यूशन टू इन अकॉर्डिंग्स टू योर क्वेश्चन आस्क्ड क्वेस्ट. ओके, योर क्वेस्ट विल बी क्वेंच्ड, दैट्स व्हाट इट इज अबाउट. नाउ अनअकैडमी कॉम्बैट स्कॉलरशिप के बारे में भी एक थोड़ी सी बात कर ले. ये जो फॉर्मूला है सक्सेस का, इसके लिए आई विल राइट अवे गिव यू अबाउट 20 seconds और सो टू इंश्योर दैट यू इनरोल योरसेल्फ. बाद में आप लोग भुलक्कड़ हो जाते हो ना, भूल जाते हो. आई वॉन्ट ऑल ऑफ यू ऑल टू जस्ट काइंडली रजिस्टर एंड इनरोल योरसेल्फ ऑन अनअकैडमी कॉम्बैट स्कॉलरशिप टेस्ट, जिसमें क्या है, आप लोग 1 crore वर्थ की स्कॉलरशिप को जीत सकते हो हर वीकेंड. ओके, विच इज़ अ मैसिव मैसिव अमाउंट. आपको 30 questions 45 minutes में मिलेंगे. आपका जो टेस्ट होगा वो इंग्लिश हिंदी दोनों में प्रोवाइड कराया जाएगा. आपकी जो फ्री लाइव टेस्टिंग है वो एंड्रॉइड ऐप पर आपको दी जाएगी. और जो हमारा कॉम्बैट स्कॉलरशिप का डेट है वो है इस बारी 15th August 12 PM, यानी कि स्वतंत्रता दिवस वाले दिन, इंडिपेंडेंस डे वाले दिन हम जो है 12 PM पे. अब बस ये अच्छे से कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लेंगे. ओके, सो जस्ट प्रेप, गेट प्रेप्ड फॉर द टेस्ट वेरी वेल एंड एस इट. ओके, नेल इट. चलो जी, सो व्हेनेवर पीपल कम टू मी, स्टूडेंट्स कम अप टू मी एंड speak to me about Unacademy Plus subscription, ma'am. We are really having, you know, doubly minded thinking order skills. हमें लग रहा है कि यार ये जो हमारा thinking order है ये दोनों direction में जा रहा है.
and we are being indecisive about our decision as to like whether or not should we go to this Unacademy Plus subscription feature. So here are some points which I am going to discuss with you as to why should you go for Unacademy Plus subscription features. Okay, just hear me out for 2 minutes. Okay, less than 2 minutes. In less than 2 minutes, I will not brainwash your mind. I will just, you know, make your decision decisive enough to be taking a stand for yourself and for your academics and most of all for your future. Okay, to say the most. So, humna is pe baat kar lete hain. Suppose karo, you have a friend who comes up to you and say, "Yar, mujhe na ek aisa platform mil gaya hai zindagi mein, which has been so far a boon to me." टू सोसाइटी एज वेल एज टू ह्यूमैनिटी. कैसे भाई? मुझे एक ऐसा ई लर्निंग प्लेटफॉर्म मिल गया जिसमें मुझे कोचिंग और ट्यूशन्स के चक्कर नहीं काटने पड़ रहे हैं, मेरा फ्यूल की बचत हो रही है, मेरे टाइम की बचत हो रही है. ओके, अब मैं अब आज की डेट में जो लाइव क्लासेस अपने कम्फर्ट जोन पर आराम से पसर के बैठ के देख पा रही हूँ स्लैश अब मुझे अनलिमिटेड कोर्सेज का एक्सेस भी मिल गया है. सपोज मुझे जो है केमिस्ट्री में या फिर सिविक्स में, हिस्ट्री में, मुझे साइंस किसी और एजुकेटर के अच्छे लगते हैं, उसमें जो स्टार्टिंग के 2 चैप्टर्स हैं वो मुझे किसी और एजुकेटर के अच्छे लगते हैं, बाद के 4 चैप्टर्स मुझे किसी और एजुकेटर से ज़्यादा समझ आते हैं बिकॉज ही और शी इज़ रिनाउंड फॉर दैट पर्टिकुलर सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्टीज. यहाँ पे मुझे जो है टॉप एजुकेटर्स इंडिया के एक ही प्लेटफॉर्म पे मिल रहे हैं जिनके कोर्सेज पे के लिए मैं जा रहा हूँ. यहाँ पे मुझे अनलिमिटेड सारे कोर्सेज अनलॉक मिल रहे हैं. तो मेरी मर्जी है कि मैं किसी भी एजुकेटर की कोई भी चैप्टर की कोई भी क्लास लेना चाहूँ. तो अब मुझे अनलिमिटेड कोर्सेज के साथ साथ अनलिमिटेड टीचर्स की एक्सेस भी मिल रही है. उसके बाद रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशन भी हो रहे हैं मेरे. फिर उसके बाद एग्जॉस्टिव जो सिलेबस की कवरेज से जो मेरा इतना बैगेज लेके घूम रहा हूँ ना, मेरी हेडेक काफ़ी कम हो गई है बिकॉज एवरीथिंग इज़ नाउ स्विच्ड एंड टर्न टू ई लर्निंग. मेरे जो सेफ पेपर वाला कॉन्सेप्ट है वो भी फुलफिल हो रहा है बिकॉज आई हाईली बिलीव इन सस्टेनेबल डेवलपमेंट. तो मैं उसकी तरफ बहुत काम कर रहा हूँ. आई एम एन एनवायरमेंटलिस्ट एंड आई एम जस्ट वंडरिंग एंड कंसर्न्ड अबाउट आवर नेचर. सो दैट इज़ हाउ आई एम सेविंग बाई डूइंग माई बिट. उसके बाद मेरे को प्रैक्टिस टेस्ट सारी कुछ मिल रही है. एक अगर मैं किसी कोचिंग या ट्यूशन में जाऊँ ना, उसमें मैं पर सब्जेक्ट की फीस भी यहाँ की क्यूमुलेटिव फीस से ज़्यादा देता हूँ. ठीक है, अब आपका दोस्त बोलेगा, यार आप बोलोगे, यार आई एम नॉट समवन हु इज़ केपेबल इनफ, हु हैज़ द बेस्ट ऑफ यू नो कैपेसिटीज़ टू अटेंड ऑनलाइन क्लासेस. आई एम नॉट मेड फॉर ऑनलाइन क्लासेस. वो कहेगा, भाई तेरे को खाली ऑनलाइन क्लासेस नहीं, तेरे को टेस्ट भी मिल रहा है प्रैक्टिस के लिए. DPS मिल रहे हैं, डेली प्रैक्टिस सेक्शंस, वीकली मॉक टेस्ट सीरीज के अलावा लाइव क्विजेस, डेली MCQs और सब्जेक्टिव टेस्ट सीरीज के साथ साथ सब कुछ आपको अवेल कराया जा रहा है. So now tell me which one's better and what, whom should you abide to, who should you go for? बताओ जी. जितने भी आपकी कोचिंग और ट्यूशन्स के फेवरेट टीचर्स हैं ना, वो भी आपको Unacademy के प्लेटफॉर्म पर ही मिलेंगे. So why do you wanna gonna like have their accessibility in person only? You can just talk to them via screens. कर सकते हो ना बात. बैच कोर्सेज में भी डिवाइड किया जा रहा है. सो एवरीथिंग इज मेड अवेलेबल टू यू अंडर द सिंगल प्लेटफॉर्म. बट ऑल यू हैव टू डू इज जस्ट एनरोल योर सेल्फ. ओके, जस्ट हियर माई वर्ड्स आउट. आपको बस एनरोल करना है. ऑफकोर्स देर इज़ एब्सोल्यूटली नो प्रेशर फ्रॉम आर एजुकेटर साइड. आप लेकिन जब आप 6 मंथ्स के ट्रायल पे जाते हो, टू से द लीस्ट, आप 6 मंथ्स के ट्रायल पे जाके देख सकते हो. अगर आपको खुद पे विश्वास नहीं है एंड यू फाइंड दीज थिंग्स यू नो अ वेस्ट ऑफ टाइम, डिप्लोरेबल एंड यू नो नॉट करेक्ट इनाफ टू बी पार्टिसिपेटिंग इन सच प्रैक्टिसेस, देन यू कैन जस्ट सिंपली इफ़ यू रियली थिंक दैट यू आर अ मिसफिट फॉर ई लर्निंग प्लेटफॉर्म्स, तो आप 6 मंथ्स के ट्रायल पर जाकर देखो. यार वैसे भी अभी कोविड के टाइम पे हु इज़ विजिटिंग लाइक एट समवन्स हाउस? नोबडी आई गेस. ओके, तो 6 मंथ्स के ट्रायल पर जाके देखो एंड इट ऑल्सो हैज अ स्ट्रेच ऑफ अबाउट 24 मंथ्स. ओके, तब तक जाता है. जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जा रहे हो, आपके प्राइस में भी घटौती दिखते जा रही है मुझे. ठीक है, तो योर प्राइस इज इवेंचुअली डिक्रीजिंग. एंड इफ यू रियली, चेरी ऑन टॉप पॉइंट इज, इफ यू रियली हैपन टू अप्लाई दिस कोड ना, Nidhi01 कोड लगा लिया तो फ्लैट 10% ऑफ तो वैसे ही मिल गया किसी भी सब्सक्रिप्शन पे. सो द कोड इज यूबिक्यूटस, इट अप्लाइज एवरीवेयर, एनीवेयर एंड एवरीवेयर. आप 10% डिस्काउंट कहीं पे भी लगा सकते हो, वेदर इट बी योर प्लस सब्सक्रिप्शन या फिर आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन. क्या है बेसिकली, अगर इफ़ यू आर समवन हु हैज़ टोटली रिलाइड अपॉन पर्सनल ट्यूशंस, प्राइवेट ट्यूटर्स, तो आप लोग आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन पे
वन ऑन वन क्लास अटेंड कर सकते हो कंफर्टेबली, वन ऑन वन डाउट सॉल्विंग क्लियर कर सकते हो कंफर्टेबली विदाउट एनी जजमेंट्स. आपकी पेरेंटल काउंसलिंग भी होगी, आपको पूरा वीकली प्लानर बनाया जाएगा, स्टडी प्लानर, और सारे बेनिफिट्स आपको इसके अलावा मिलेंगे अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन के. तो इसके लिए जो प्राइसिंग है वो भी हमारी 6 मंथ से स्टार्ट होती है मिनिमम. यू कैन जस्ट चेक दैट आउट. आप पे कर सकते हो आराम से, उसके बाद आप आगे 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 अपग्रेड कर सकते हो इफ़ यू रियली लाइक द प्लान. ओके, एंड इफ यू रियली वॉन्ट गो मूव फॉरवर्ड विद इट, विच आई एम प्रिटी श्योर यू डू एंड यू वुड. ओके, अब जो है ऑफ़र प्लस और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के बारे में बताना चाहूँगी थोड़ा सा, कि हमारा जो ऑफ़र है, जो भी आपको क्रिएटिव कॉर्नर सब्सक्रिप्शन CBSE से न्यूज़लेटर की सब्सक्रिप्शन जो है 2 महीने के लिए, 4 महीने के लिए, 6 मंथ्स के लिए मिलने वाली है, वो जो है उसके लिए एक वैलिडिटी है फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व बेसिस पे. ओके, ये जो ऑफर्स है ना हमारे, ये 12, 15, 18 मंथ्स के खरीदने वाले पैक्स पर है, 24, 36, 48 मंथ्स के खरीदने वाले पर हैं, 60, 72, 84 मंथ्स के खरीद परचेज पर हैं. यानी कि इफ़ यू हैपन टू परचेज दीज कोर्सेज देन ओनली दीज सब्सक्रिप्शन दीज ऑफर्स विल बी अनलॉक्ड फॉर यू गाइज. सो जस्ट हरी अप, मेक बेस्ट यूज ऑफ क्रिएटिव कॉर्नर सब्सक्रिप्शन. ऑल राइट, चलो जी आगे की एक और बात कर लें फटाफट से. पे अटेंशन टू वर्ड्स दी सेशन एवरी वन, प्लीज़ ध्यान से सुनना, क्योंकि उसके बाद तो बेपिन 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 ही होने वाला है, प्रोटैगनिस्ट की बात होने वाली है. तो यहाँ देखना बेटा, अनअकैडमी पे बेसिकली इट हैज़ बीन अ वन स्टॉप सोल्यूशन राइड. ओके, वन स्टॉप सोल्यूशन आपको कैसे मिल रहा है, आपको क्लास अपार्ट चैनल पे, सो टू बी स्पेसिफिकली टॉकिंग अबाउट अनअकैडमी क्लास अपार्ट चैनल, आई विल जस्ट टॉक अबाउट इट इन डिटेल, सो हियर मी आउट फॉर सम टाइम रिगार्डिंग दिस थिंग एज वेल. क्लास अपार्ट चैनल ये दिख रहा है मुझे आराम से, इस चैनल पे ना हम 6th to 10th के जो है सारे के सारे आपको वीडियो सोल्यूशंस मिलेंगे, वीडियो कॉन्टेंट मिलेगा. ये जो कॉन्टेंट है ना, ये दिस इज हाईली एम्फेसाइज्ड ऑन वन शॉट रिविजन. ओके, अब अगर आपको लगता है इफ़ योर एग्जाम्स आर अराउंड द कॉर्नर, आर एट द टॉप ऑफ योर हेड, देन यू डोंट हैव टू फ्रेट एंड फिजिट अपॉन इट टू मच. ओके, सो मच सो दैट यू आर जस्ट रनिंग आउट ऑफ टाइम, यू हैव अ टाइम क्रंच एंड यू डोंट फाइंड एनीथिंग कंफर्टेबल इनफ टू रिलाई अपॉन और टू स्वेयर बाय. सो नाउ इज द की फॉर यू, दिस इज द गो टू थिंग एंड रेस्क्यू फॉर यू, दिस विल एक्ट एज अ रेस्क्यू फॉर यू. इसमें जो एग्जाम प्रिपरेशन है ना बेटा आपकी, वो इस टाइप से होगी बेसिकली, ध्यान से देखना ठीक है. जो हमारा मैथ्स एग्जाम, मैथ्स का जो हमारा आपकी वीडियोस आती है डेली बेसिस पे, प्रीमियर होती है वो 2 बजे होती है, फिर उसके बाद आप जो है इंग्लिश के सेशन को अटेंड करते हो 3 PM पे ऑन अ डे टू डे बेसिस, फॉलोड बाय साइंस सेशन एट 5 PM, फॉलोड बाय सोशल स्टडीज, सबसे लास्ट ये आपका टॉपिक है 6:30 PM पे, यू ऑलवेज हैव इट ऑन अ रेगुलर बेसिस. ओके, इसके एडवांटेजेस क्या हैं, इसके एडवांटेजेस ये हैं बेटा कि आपको बेस्ट एजुकेटर्स मिल रहे हैं, जो आपको एकदम वन शॉट रिविजन में बातें कम काम ज़्यादा करके पूरा का पूरा चैप्टर एक लेक्चर में रिवाइज करवा देते हैं. पोटेंशियली CBSE क्लास 6 to 10 सभी के लिए आपको यहाँ पे इस क्लास पर चैनल पे कंटेंट मिलेगा, अपडेटेड CBSE करिकुलम के अकॉर्डिंग आपको जो है सिलेबस आपका पूरा सफाया कराया जाएगा. उसके बाद वन शॉट सेशंस होंगे, हर सेशन वन शॉट सेशन बेस्ड होगा, प्योरली एंड सोली फिक्स स्केड्यूल होता है इन क्लासेस का. सो नो मैटर वॉट यू विल हैव टू लिसन टू दीज क्लासेस मंडे टू संडे. ओके, उसके बाद क्यूरेटेड कॉन्टेंट हो गया, बहुत सजा सजा के आपको ये जो है कॉन्टेंट बना के दिया गया है. इसमें नो टॉक शॉक, नो गपशप, ओनली पढ़ाई. ओके, तो आपको मेक द बेस्ट यूज ऑफ इट, जस्ट वॉच आउट द चैनल्स वीडियोज, चैनल सेशंस, एंड जस्ट लेट मी नो द फीडबैक एज टू हाउ डू यू लाइक इट, हाउ डिड यू फाइंड इट. ओके, जल्दी से मुझे बताना, बस इतना ही है. उसके बाद अगर आप टाइम टेबल से वाकिफ हो जाओ तो हम जो है अपना आज का शो आरंभ कर लेते हैं, विच इज़ हाईली बेस्ड अपॉन बिपिन चौधरीज लैप्स ऑफ मेमोरी. ओके, बिपिन चौधरी की जो मेमोरी है वो गोल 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 घूम रही है. सो शैल वी स्प्रिंकल आर टॉपिक ऑन दैट और नॉट, हाउ एवर वे यू से सो वी विल जस्ट प्रोसीड विद दैट. जल्दी से बता दो मुझे, ठीक है. Yes, perfect. Whew, okay. So, are we ready to start off with the session to talk upon today's topic, to gupshup on today's matter? Yes, we must. Hello, hi kids, how have you been?
I hope you're in pink of your health. Perfect. चलो, shall we proceed? चलते हैं, आगे चलते हैं. तो just let's have a quick recap. Let's recapitulate around a certain things that we need to reminisce upon. Okay? So what are these things basically? जल्दी से देख लेते हैं. Introspect नहीं करेंगे, बस ध्यान से सोचेंगे. So we have a protagonist by the name of Bipin Chaudhary. Part 1 और part 2 का एकदम cumulative मैं आपको बता देती हूँ. Bipin Chaudhary के साथ एक खेल हो गया है. The chase is to find out as to how did it happen. Bipin Chaudhary एक ऐसे bald headed व्यक्ति है who has a knack for reading, who is an avid reader. अब क्या है basically, वो एक book store पे होते हैं as usual, वो अपनी पूरे week के लिए books को collect कर रहे होते हैं. Suddenly he encounters somebody who is staring at him from the longest time. The you know intruder comes up to him and then starts speaking to him about anything and everything under the sun, to which our protagonist Bipin Chaudhary refuses to answer to, as to he then thinks that this person has some kind of misleadings in accordance to that, and he chose not to respond to all of his answers. Uske baad wo kehta hai, hi hello, tum to ye ho. Fir wo kehta hai, yaar tumne galat pehchan liya, you have mistaken me for somebody else who I am not basically, kyunki main tumhe janta nahi ho. Kehta are Bipin Chaudhary ko kaun nahi janta hai, who doesn't know Bipin Chaudhary, hi I am Parimal Ghosh. Wo kehta hai, who is this person now? उसके बारे में ऐसी ऐसी बातें बता देता है, उसकी फैमिली के बारे में, उसकी जॉब के बारे में, उसके खुद के नेचर के बारे में, इतनी peculiarities बता देता है that Bipin somehow gets astounded by knowing and you know all these facts, and he just suddenly somehow questions this person, like accuses in at the back of his mind of this person for being some intruder, a spy or a detective. ठीक है, कोई सीक्रेट एजेंट तो नहीं है, व्हाई इज ही फॉलिंग अपॉन मी, व्हाट डज ही हैव टू डू विद मी. फिर वो कहता है कि यार मैंने तुम्हें हुदरू फॉल्स में मिला था, मैंने तुम्हें कार भी अरेंज करा के दी, तुमने अपने घुटने को चोट लगा दी थी, ये सब चीज़ें हो रही है भाई साहब. कहता है ये तो मैं कभी रांची नहीं गया भाई. वो कहता है नहीं, तुमसे मिला हूँ मैं, उस समय दिनेश मुखर्जी भी थे वहाँ पे. Now this person gets really angry. वो कहता है भाई कोई भी हो, bye bye. It was nice talking to you, but yeah, bye. I have to go. I gotta go. Part two में हम देखते हैं कि as much as he tries to wither away with the facts and with the fact checks, वो बोलता है यार इस लड़के को मेरे बारे में इतना पता कैसे है, मेरी फैमिली के बारे में, वो इतनी बड़ी मिस्टेक कैसे कर सकता है, मुझे रांची में बता सकता है. उस टाइम तो मैं 1958 पे, मैं तो पूजा में था, कानपुर में. ओके तो वो ये सब बातें कर रहा है. फिर उसके ड्राइवर को बोलता है गंगा के किनारे लेके जाओ, एंड ही इज टेकिंग टू मच स्ट्रेस टू रिकनसाइल ऑल ऑफ इट. तो उसको बहुत ज़्यादा गुस्सा आने लग जाता है. अगले दिन भी ऑफिस में उसका मन नहीं लग रहा बिल्कुल. फिर एकदम से आता है आइडिया, लंच करने से पहले वो अपने काम पे फोकस तो कर नहीं पा रहा. कहता है दिनेश मुखर्जी से पूछ लेते हैं. पहले वो बोलता है यार हरिदास बागची के साथ था मैं पूजा में कानपुर में, शुड आई राइट टू हिम. तो कहता है नहीं, यहाँ कोई फायदा नहीं है, वो तो अपनी बीवी के साथ, वाइफ के साथ जापान शिफ्ट हो गया है फ्यू वीक्स अगो, कुछ हफ्ते पहले. तो बोलता है दिनेश मुखर्जी से पूछता हूँ कि ऐसा कुछ हुआ है. फिर कहता है यार अगर ऐसा नहीं हुआ और मैं सच में, मतलब वो मुझे पागल समझेगा, मैं क्या करूँ. फिर भी वो कहता है चलो फ़ोन पर थोड़ी सी इंसल्ट कम होएगी, ही विल नॉट टेक माई केस दिस वे. तो सो देन ही डिसाइड्स टू रिंग एंड फोन दिस पर्सन बाय द नेम ऑफ दिनेश मुखर्जी. वो पूछता है भाई ये हुआ था ऐसा कोई इंसिडेंट, तो भाई अब इसके बारे में कुछ बात होगी. मैंने आपको सस्पेंस में छोड़ दिया था, अब उसका सस्पेंस का रेवलेशन होगा अब. ठीक है, नाउ हियर मी आउट केयरफुली पब्लिक, ध्यान से देखना है. यहाँ पे क्या होता है बेटा, लंच टाइम के बाद ही जब ये सारी इनकी बात चल रही है ना, प्लीज ध्यान से सुनना. यहाँ पे मतलब वो उसको बता तो देता है कि हाँ यार हाँ तुम वहाँ पे थे, तुम्हारे साथ ये हुआ था. अब उसको शौक तो लग जाता है. आफ्टर लंच टाइम की स्टोरी है. अब Bipin, व्हाट आर द नुआंसेस ऑफ Bipin बाबू विच वी नीड टू नो
वो सब चीज़ें हम डिस्कस करेंगे. ओके, आर टू बी डिस्कस्ड हियर. तो क्या होगा आफ्टर लंच टाइम? लंच टाइम के बाद बिपिन बाबू रियलाइज दैट ही कुडंट पॉसिबली कैरी ऑन सिटिंग एट हिज डेस्क एंड वर्किंग. लंच टाइम के बाद बिपिन बाबू को रियलाइज होता है कि यार मैं ऐसे ही बैठे बैठे पढ़े पढ़े सोचता नहीं रह सकता हूँ अपनी डेस्क पे, काम भी नहीं हो रहा है मुझसे. तो दिस हैड नेवर हैपेंड इन द 25 ईयर्स ही हैड बीन विद द फर्म. जब से मैं इस कंपनी के साथ हूँ ना, मेरे साथ 25 सालों में ऐसा पहली बार हुआ है, 25 उसके सालों में. ठीक है, तो 25 साल में इसके साथ पहला बार हुआ है कि किसी फर्म के साथ उसका मन नहीं लग रहा काम में. ही हैड अ रेपुटेशन ऑफ बींग अ टायरलेस, ओके, कॉन्शियनशियस वर्कर, और बट टुडे हिज हेड वॉज इन अ वर्ल्ड. वो कहता है कि मैं बहुत पर्टिकुलर हूँ, मेरे वर्क एथिक्स जो हैं काफ़ी डिफरेंट हैं, एंड आई हैव बीन नोन फॉर वर्किंग रिलेंटलेसली एंड पुटिंग माई बेस्ट फुट फॉरवर्ड ऑलवेज, बट नाउ इज़ द केस, नाउ इट इज़ लाइक नाउ इज़ नॉट द टाइम टू परफॉर्म वेल हियर. मेरे से हो ही नहीं पा रहा. ओके, तो आज उसका जो सर है वो घूमे जा रहा है. ओके, यहाँ पे वर्ड मीनिंग्स बताए हुए हैं आपको दोनों के ही, प्लीज़ नोट डाउन कर लीजिएगा. तो यहाँ पे बोले यार उसका जो रेपुटेशन है वो कुछ और है, बट आज यार वी हैव आर यू नो फेयर शेयर्स ऑफ रफ डेज वेयर इन वी आर नॉट एबल टू फुली फोकस ऑन आर टास्क मेंटली. ओके, मेंटल हेल्थ बहुत ज़्यादा, वेयर इन आर मेंटल हेल्थ इज़ अफेक्टेड टू द कोर. वॉल क्या है? घूमना, सर घूमना, चक्कर आ रहा है मेरा सर. ओके, चलो, अनकॉन्शियस फील हो रहा है उसको. चलो जी, आगे देखते हैं. तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ही इज नॉट एबल टू कॉन्सेंट्रेट. वो बहुत ही ज्यादा कॉन्शियसली अनकॉन्शियस फील कर रहा है. ठीक है, अनकॉन्शियस. चलो जी, नाउ व्हाट विल पॉसिबली हैपन, इसको भी डिस्कस कर लेते हैं एक बार जल्दी से. देखो भाई जल्दी से, अब क्या होता है बेटा यहाँ पे, फर्दर जस्ट हियर मी आउट प्रॉपरली. थर्ड पार्ट में बेटा यहाँ पे बोला है बैक होम एट 2:30, 2:30 बजे घर से वापस लौटते हुए बिपिन बाबू ले डाउन इन बेड. बिपिन बाबू बेड पे एकदम पड़े हुए रहते हैं, ले डाउन पड़ जाते हैं, एंड ट्राई टू गैदर हिज विट्स टुगेदर, और अपनी सारी क्षमताओं को इकट्ठा करने का, कलेक्टिवली इकट्ठा करने का ट्राई करते हैं. ही न्यू दैट इट वॉज पॉसिबल टू लूज वंस मेमोरी थ्रू एन इंजरी इन द हेड. उन्हें ये बात पता थी कि यार पॉसिबल होगा मुझे अपनी मेमोरी को लूज करना, अपनी मेमोरी को छुड़ा देना एक इंजरी से, एक चोट से इन द हेड में. ठीक है, यानी कि उसे ये बात पता थी कि ये ज़रूर पॉसिबल है कि मैं अपनी मेमोरी को खो सकता हूँ एक इंजरी से, अगर मुझे कोई चोट लगी हो सर पे, है ना. बट ही डिडंट नो ऑफ अ सिंगल इंस्टेंस ऑफ समवन रिमेंबरिंग एवरीथिंग एक्सेप्ट वन पर्टिकुलर इंसिडेंट. तो कहता है यार मुझे ना कुछ भी अगर ऐसा मेरे साथ हुआ होता ना कि कोई मेमोरी मेरी याददाश्त चली गई होती एक पत्थर के गिरने से, बट मुझे उसकी भी मेमोरी याद नहीं आ रही कि मेरी याददाश्त में ऐसा कुछ हुआ था क्या, वेदर और नॉट सम स्टोन हैज़ हिट मी ऑन लाइक हार्ड ऑन माई हेड on my forehead for that matter, but none of it has been none of us is recalled by me at the moment. तो वो कह रहा है कि यार अगर ऐसा होता कि मेरी memory loss हो गई होती, dementia हो गया होता, कोई injury हो गई होती head में, लेकिन ऐसा कोई एक भी क्षण नहीं याद आ रहा मुझे कि किसी को याद हो, किसी ने मुझे आज तक अपनी ज़िंदगी में याद दिलाया, लेकिन एक particular incident मुझे थोड़ा in my vague memory I happen to remember an incident. क्या है वो? Which is and a fairly recent and significant one at that. तो वो बोलता है कि यार एक बहुत ही करीबी और नज़दीकी इंसिडेंट हुआ है मेरे साथ. He had always wanted to go to Ranchi. वो ना हमेशा रांची जाना तो चाहता था, और कहता है यार इतना करीबी मुझे आज पता चल रहा है, इतने सालों बाद ये कैसे मेरे साथ घंघोर हो गया पाप. To have gone there, done things and not to remember was something utterly impossible. कहते हैं यार मैं हमेशा से रांची जाना चाहता था, मुझे ये तक याद है. ओके, I've been meaning to go to Ranchi from the longest time. I've been pining for the same and I have manifested to go to that place also. But मैं वहाँ पे जाकर आ चुका, मैंने वहाँ पे चीज़ें करी हैं और मुझे वहाँ पे करी हुई पूरी चीज़ें करामात याद ही नहीं. ऐसा कैसे हो सकता है? वो तो अटली एकदम श्योर इम्पॉसिबिलिटी है, चांसेस आर नेग्लिजिबल. तो ऐसा कैसे हो सकता है? वॉज आई इनएब्रिएटेड? वॉट वर द सिचुएशंस दैट आर रिफ्लेक्टिंग फ्रॉम माई माइंड? दिस इज वॉट आई एम वंडरिंग अबाउट. ओके,
ओके परफेक्ट। तो हमें क्या पता चला है बेटा कि घर पे 2:30 बजे आने के बाद बैपन बाबू आराम से पड़ जाते हैं, सोचते हैं, अपनी पूरी जान लगाकर वो सोचने का ट्राई करते हैं, प्रयास करते हैं। ओके विट्स क्या होता है? पूरा लाइक फुलेस्ट पावर, अपनी एक साथ से जुड़ा के पूरी पावर लगा देते हैं। वो कहते हैं यार मेरे जैसा इंसान कोई अपनी मेमोरी लॉस कर जाए, गजनी हो जाए, भूल जाए, दिस इज इम्पॉसिबल। ओके मैं मेमोरी को भूल जाऊं ये हो नहीं सकता, और मेमोरी मुझे भूल जाए ये मैं होने नहीं दूंगा। ओके तो ये दीज आर द नुजांसेस दैट आर टेकिंग प्लेस विद बेपिन बाबू। तो बोलते हैं यार ये मेरे साथ कैसे हो गया, अभी एकदम अचानक से ये सब कुछ होना था कि याद आना था। आई एम नॉट एबल टू रिकॉल एनीथिंग ओनली, ठीक है, हेड वॉज इन वॉल का मतलब है दिमाग एकदम घूम रहा था, अनेबल टू थिंक क्लियरली, ही वॉज सो कन्फ्यूज, ही वॉज सो इनडिसाइसिव। ओके चलो आर वी क्लियर, आर वी गुड? यस प्लीज नोटिफाई मी, प्लीज लेट मी नो दैट थिंग्स आर प्रीटी मच क्लियर एज ऑफ नाउ। यस हाय हाय टू हु सो एवर हु इज जॉइंड इन द सेशन, वेलकम टू द सेशन बच्चा। एंड डोंट लाइक ट्राई टू कम ऑन टाइम, ट्राई टू कैच अप विद मी ऑन टाइम। यस लेट जस्ट प्रोसीड देन बच्चा, अब देखना है आगे चलते हैं। आगे चल के हम देखते हैं 8:30 7:30 बजे क्या होता है। बेपन बाबू सर्वेंट केम एंड अनाउंस्ड, बेपन बाबू के सर्वेंट आते हैं 7:30 बजे और वो क्या अनाउंस करते हैं? चुन्नी बाबू सर सेज इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। ओके यानी कि 7:30 के आसपास बेपन बाबू के सर्वेंट आ जाते हैं। ओके और अनाउंस करते हैं चुन्नी बाबू सर, चुन्नी बाबू उनका नाम लेते हैं और कहते हैं सर, चुन्नी बाबू सर सेज इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी कि चुन्नी बाबू आए हैं और वो कह रहे हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बेपिन बाबू न्यू वॉट चुन्नी हैड कम फॉर, उन्हें ये पता था चुन्नी किस लिए आए। चुन्नी इज़ वन ऑफ बेपिन्स फ्रेंड, ओके बेपिन के फ्रेंड रहे हैं वो, बेपिन्स फ्रेंड। तो फिर आगे वो बातें कर रहे हैं, चुन्नी लाल हैड बिन एट स्कूल विद हिम, चुन्नी लाल बेपिन बाबू एक ही स्कूल में थे साथ में। ही हैड बिन हैविंग अ रफ टाइम लेटली, उनका जो है आर्थिक स्थिति से यानी कि इकोनॉमिक टाइम्स जो है इकोनॉमिकली जो है बिल्कुल ठीक नहीं चल रहे हैं, रफ टाइम चल रहा है उनका लेटली। एंड हैड बिन कमिंग टू सी हिम अबाउट अ जॉब, और वो बार बार आ रहे हैं बेपिन के पास में जॉब की रिक्वायरमेंट के लिए, जॉब के बारे में बातचीत करने के लिए। ओके सो बेपिन बाबू न्यू इट वॉज नॉट पॉसिबल टू डू एनी थिंग फॉर हिम, बेपिन बाबू को ये बात शुरू से पता थी यार अभी तक मेरे से कुछ हो ही नहीं पाएगा, बिकॉज ही इज़ नॉट द मैन ऑफ फुल ऑफ हिज कैपेसिटीज एंड केपेबिलिटीज। तो वो ये बोलता है बेपिन बाबू यार मुझे पता है नहीं हो पाएगा अभी तो कुछ भी यार, कि वो उसके लिए कुछ नहीं कर सकता। एंड इन फैक्ट टोल्ड हिम सो, और उसको बोला भी था, बट चुन्नी कैप्ट टर्निंग अप लाइक अ बैड पेनी। ओके चिन्नी जो है वापस वापस आता रहता था एक डिसअपॉइंटेड चेहरे के साथ। ओके कीप टर्निंग अप विद द बैड लाइक अ बैड पेनी का मतलब होता है बेटा कि एक जगह पर बार बार वापस आना जहाँ पे उसका स्वागत नहीं किया जा रहा है। ओके सो अपियरिंग एट अ प्लेस, एक जगह पर ऐसे आना वेयर वन इज़ नॉट वेलकम, ओके वेयर यू आर नॉट इवन आस्ड टू कम हियर। ओके सो दैट इज़ एग्जैक्टली वॉट चुन्नी बाबू इज़ डूइंग एट दिस एट द मोमेंट। ठीक है टर्निंग अप लाइक अ बैड पेनी को हम जो है मार्क कर लेते हैं एकदम अच्छे से। और डायरी ठीक है चलो आगे चलते हैं फिर ऑन दैट नोट। सो हियर मी आउट पीपल, यहाँ पे बोला है 7:30, 3:30 तक हिज हेड वॉज मजल्ड, हिज हेड वॉज मडल्ड एंड पजल्ड ऑल एट द सेम टाइम।
7:30 के आसपास बेपिन के सर्वेंट आते हैं और अनाउंस करते हैं, सर चुन्नी बाबू आए हैं और वो कह रहे हैं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बेपिन बाबू मन ही मन सोच रहे हैं, मुझे पता है वो क्यों आए हैं, आई नो फॉर द वेरी गुड रीजन, वेल गुड रीजन एज टू सॉरी वॉट चुन्नी हैड कम फॉर। तो जो चुन्नी बाबू है ना वो उसके साथ स्कूल में साथ में थे और वो जो है काफ़ी रफ टाइम फेस कर रहे हैं हाल फिलहाल में। तो रफ टाइम का मतलब क्या होता है, बैड, इन अ बैड इकोनॉमिक कंडीशन। रफ टाइम मतलब इन अ बैड ओके तो ये हो जाएगा इन अ बैड इकोनॉमिक कंडीशन, राइट। तो हमने ये देखा कि 7:30 पे बिपिन बाबू के सर्वेंट आते हैं और अनाउंस कर देते हैं कि चुन्नी बाबू सर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उनके सर्वेंट आके बोलते हैं, बिपिन बाबू ये बोलता है, नो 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 नो, मुझे पता है चुन्नी लाल क्यों आए, स्कूल में साथ थे, अभी रफ टाइम चल रहा है उसका, यानी कि बैड इकोनॉमिक कंडीशन है हाल फिलहाल में, एंड आई एम नॉट एबल टू हेल्प हिम आउट लेटली, मैं नहीं कर सकता भाई उसकी मदद, कैसे करूँ बताओ जी। ठीक है, तो बिपिन बाबू को पता था इम्पॉसिबल है भाई उसके लिए कुछ करना अभी के लिए, और उसे ये बात बोली भी उसने ओके। बट चुन्नी जो है बार बार अपनी शक्ल दिखाता रहता था बिना किसी वेलकम के ओके। सो ही वॉज नॉट इन्वाइटेड एट ऑल एट बिपिन्स हाउस, बट उसके बाद भी आता था ठीक है। गैदर्ड हिज विट्स टुगेदर का मतलब होता है कैसे एफर्ट मारना जो तुम्हें एकदम काम कर दे और ठीक से सोचने की शक्ति दे ओके। सो मेकिंग फुल एफर्ट्स या फिर फाइटिंग फॉर इट टू द फुलेस्ट, राइट। तो यहाँ पे स्कूल में साथ में थे बिपिन और चुन्नी और उसके बाद दैट्स हाउ द स्टोरी टेक्स ऑफ, द स्टोरी टेक ऑफ। ये हो जाएगा बेटा बिपिन बाबू साथ में थे और कौन थे, चुन्नी लाल ओके। ओके सो दे वर इन स्कूल but he is having a cash crunch okay tabhi jo hai bipin babu ka mast ho gaya, right, got it, ऑल राइट परफेक्ट। शैल वी प्रोसीड देन, आर वी गुड टिल नाउ, यस ऑल राइट परफेक्ट। सो ह्योर बिपिन बाबू, वाइल बिपिन बाबू इज ऑलरेडी अंडरगोइंग अ लॉट ऑफ यू नो टर्मोइल ऑफ इमोशंस, श्योर इमोशनल टर्मोइल, नाउ दिस पर्सन हैज लेफ्ट नो स्टोन अनटर्न्ड, दिस चुन्नी लाल हैज लेफ्ट नो स्टोन अनटर्न्ड इन ऑर्डर टू कीप हिम एगनाइज्ड एंड इन ऑर्डर टू मेक हिम एजिटेटेड ऑल द मोर, राइट। तो अब क्या होता है बिपिन बाबू अब क्या बोलते हैं, ध्यान से देखना बेटा। बिपिन बाबू सेंट वर्ड दैट नॉट ओनली वॉज इट नॉट पॉसिबल फॉर हिम टू सी चुन्नी नाउ बट नॉट इन सेवरल वीक्स। बिपिन बाबू ने क्या एक संदेशा भिजवा दिया अपने सर्वेंट के थ्रू, सीताराम जो थे उनके सर्वेंट के थ्रू भिजवा दिया कि भैया मेरे लिए ना कि सिर्फ अभी पॉसिबल है चुन्नी तुमसे मिलना, बल्कि मैं तुमसे आने वाले काफ़ी हफ्तों तक भी नहीं मिल पाऊँगा ओके। बट as सून as द सर्वेंट stepped आउट ऑफ द रूम, उसने बोला ना ये जाके बोल दो, जैसे ही सर्वेंट बाहर जाने लगा वो अंदर ही घुस कर आ गया सीधा ठीक है। इट स्ट्रक बिपिन बाबू दैट चुन्नी माइट रिमेंबर समथिंग अबाउट द 1958 ट्रिप। अब होता क्या है, एकदम से बिपिन बाबू ने अपना दिमाग लगाया और वो कहते हैं यार शिट, एक सेकेंड वेट फॉर अ सेक, आई थिंक दैट देर आर चांसेस दैट
चुन्नी जो है मेरे साथ बचपन से ही है, स्कूल से ही साथ है, सो ही माइट बी द वन हु कुड हेल्प मी आउट विद हिज 1958 ट्रिप. ओके, वो मेरी हेल्प कर सकता है. सो देयर वाज नो हार्म इन आस्किंग हिम. अब कोई हार्म नहीं होगा यार उससे पूछने में कि भैया अब क्या हुआ है, क्या पता मुझे हेल्प मिल जाए. सो ही कुड बी माई हेल्पर, ही कुड बी माई रेस्क्यूअर, ही कुड बी माई स्केप गोट एज वेल. ओके, तो अब क्या होता है, बैपिन बाबू ने जब एक संदेशा भिजवाया चुन्नी के थ्रू काफ़ी सारे हफ्तों में, उसने बोलता नहीं मिल पाऊंगा, लेकिन जैसे वो बोलने जाने लगे ना चुन्नी, तो एकदम से उसको ध्यान में आ गया कि यार चुन्नी इज द वन हु हैज़ बीन स्टेड विद मी थ्रू थिक एंड थिन. ओके, ही कैन जस्ट हेल्प मी आउट ऑफ द सिचुएशन. तो वो 1958 की ट्रिप के बारे में वो मुझे हेल्प कर सकता है, बता सकता है, कोई हार्म नहीं होगा. ओके, सो लाइक दैट, यहाँ पे कोई वर्ड मीनिंग नहीं है विच यू माइट टू take a look upon. So shall we proceed if you guys allow me to do so? Yes, can we? All right, चलो आगे चलते हैं. On that note, तो कहता है कि यार मैं ही इससे जाके पूछ लेता हूँ. So this is Bepin and this is his state of action now. वो उठ जाता है, अभी उसकी सारी बीमारी चली गई है. Okay, so Bepin Chaudhary is here now. He tends to remember something useful, okay, about Chunnilal, that this person might remember some incidents regarding 1958 case. Kuch to pata hoga usse ki Pooja mein kya hua tha, and he could be the first one to help me out of the situation. ये मुझे एक बार बस ये मुझे बता दे कि भाई तू तो पूजा में था हरिदास बागचे के साथ, एंड देन एवरीथिंग विल बी सॉर्टेड आउट और मैं बहुत खुश हो जाऊंगा. ओके, अब क्या होता है बेटा, जस्ट हैव अ लुक एट द पिक्चर नाउ. यहाँ पे क्या होता है बेटा, हम देखते हैं बिपिन बाबू हरिड डाउन द स्टेयर्स एंड इन टू द लिविंग रूम. बिपिन बाबू फटाफट भागते हैं, देखना ध्यान से. बिपिन बाबू हरी में जाते हैं, यानी कि तेजी से दौड़ के डाउन द स्टेयर्स, भागे, जैसे कि अभी पुरानी वाले फोटो में दिखाया, एंड इनटू द लिविंग रूम, उसके पास जाते हैं. चुन्नी वाज अबाउट टू लीव, चुन्नी सोच रहा था यार ये तो आने नहीं वाला, सो माइट एज वेल लीव ओनली फ्रॉम योर, वो नहीं आज भी मुझे जॉब देगा तो मैं जाने ही वाला होता हूँ. चुन्नी निकलने वाला होता है, बट सीइंग बिपिन बाबू अपियर, जैसे वो बिपिन बाबू को देखते हैं, अरे वो आ गया, ठीक है, ऐसे रिएक्शन के साथ, यार ही कैन बी माई गॉड मैन, ही कैन जस्ट हेल्प मी आउट ऑफ माई बैड कंडीशन, माई रफ टाइम. तो सो देन ही टर्नड अराउंड होपफुली, वो जो है पीछे मुड़ के देखता है बहुत ही आशा भरी किरणों के साथ, दैट नाउ दिस पर्सन कुड बी ऑफ सम हेल्प. दोनों एक दूसरे की हेल्प के लिए ही वेट कर रहे हैं उतावले हुए हुए, ठीक है. बिपिन बाबू डिडंट बीट अबाउट द बुश, बिपिन बाबू ने ऐसे नहीं कि घुमा फिरा के कुछ बात करी हो, भाई सीधे काम की बात बता, तेरे साथ तू मुझे हेल्प करके बताएगा 1958 में क्या हुआ था. मतलब कि दिस पर्सन इज हैज़ नो शेम इन आस्किंग लाइक फॉर द मैनर्स, इन शोइंग सम काइंड ऑफ ग्रैटिट्यूड और सम काइंड ऑफ गुड मैनर्ड थिंग्स, बट बिपिन बाबू इज सो मच टेंस दैट ही हैज़ नो टाइम टू बीट अबाउट द बुश, यानी कि इधर उधर की बात करने का टाइम ही नहीं था उसके पास में. उसको जानने का था कि मेरे साथ ये क्या हो रहा है, एम आई रियली गोइंग गेटिंग नट्स, या फिर कुदरत का है ये कोई हंसी सितम, ठीक है, क्या होता है आप देखते हैं. लिसन चुन्नी, बिपिन बाबू यहाँ पे, हियर इज वॉट ही सेज, लिसन चुन्नी सुनो ध्यान से, आई वॉन्ट टू आस्क यू समथिंग, मुझे एक बात पूछनी है तुमसे, कुछ बातें पूछनी है. यू हैव अ गुड मेमोरी, तुम्हारा बहुत तेज दिमाग है ना, एंड यू हैव बीन सीइंग मी ऑफ एंड ऑन फॉर अ लॉन्ग टाइम, और तुम मुझे ऑन एंड ऑफ बेसिस पे बहुत लंबे समय से देख रहे हो, ये भी ठीक है. जस्ट थ्रो योर माइंड बैक एंड टेल मी डिड आई गो टू रांची 1958. कहता है अपना दिमाग थोड़ा सा खोलो, वापस डालो, पीछे जाओ, बी अ लिटल नॉस्टैल्जिक और मुझे बताओ क्या मैं रांची गया था 1958 में. ओके, डिडंट बीट अबाउट द बुश, मतलब केम स्ट्रेट टू द पॉइंट, इधर उधर की बात नहीं करी, भटका नहीं, वो सीधा पॉइंट की बात करी. ओके, हेलो अंकल नमस्ते, चलो पॉइंट की बात पे आते हैं. सो दैट इज हाउ ही केम टू द पॉइंट, वो पॉइंट की बात पर आए हैं वो. ओके, तो यहाँ से हमें क्या क्या पता चला बेटा, जो बिपिन बाबू हैं वो फटाफट हरेडली भागे जाते हैं नीचे वाली स्टेयर्स पे लिविंग रूम में. चुन्नी जो है वहाँ से निकलने ही वाले होते हैं, बट वो जब बिपिन बाबू को आता हुआ देखते हैं सो ही स्टॉप्स. ओके, नाउ वो ऊपर से होपफुली, होप की आशा होती है उसकी आंखों में कि यार शायद अब मुझे जॉब मिल जाए.
पेपिन बाबू जो है इधर उधर की बातें नहीं करते, ही जस्ट कम स्ट्रेट टू द पॉइंट। फिर वो बोलते हैं, चुन्नी सुनो, मुझे कुछ बातें करनी है। तुम्हारी बहुत अच्छी मेमोरी है और तुम मुझे बहुत टाइम से साथ देख रहे हो, जस्ट अपना माइंड जो है थोड़ा सा खोलो, ब्रॉडन योर होराइजन्स एंड जस्ट टेल मी दैट कि भैया मैं रांची गया था 1958 में, प्लीज़ बता दो, प्लीज़ बता दो। नाउ ही लाइक फोर्सेस दिस पर्सन चुन्नी टू आंसर टू हिज क्वेस्ट, ओके, जस्ट लाइक यू गाइज डू। ओके, यू गाइज एक्सपेक्ट योर एजुकेटर्स टू बी आंसरिंग योर क्वेस्ट राइट अवे। दैट्स हाउ बिन आर बेपिन बाबू। ऑल राइट, प्लीज आस्क अवे योर क्वेश्चन शुड यू हैव एनी डाउट इन रिस्पॉन्ड टू दैट, इन अकॉर्डेंस टू दैट। बताओ जी। ऑलराइट, परफेक्ट, शैल वी प्रोसीड देन। सो आफ्टर दैट व्हाट्स गोइंग टू हैपन नाउ इज, मतलब कि ही इज आस्किंग चुन्नी क्वाइट अ फ्यू क्वेश्चंस जो इसके काम आ सके। सबको इतने सेल्फिश होते हैं ना, बेपिन बाबू को अपना काम निकलवाना है, चुन्नी लाल को अपना काम निकलवाना है, और दोनों एक दूसरे के पास सिर्फ अपने काम के लिए ही बातें करते हैं, है ना। नोबडी इज हेल्पिंग आउट द अदर वन। तो यहाँ पे बेपिन बाबू जो हैं, ही इज हैविंग अ कॉन्वर्जेशन विद चुन्नी लाल, डजंट ही? यस ही इज। अब क्या होता है, प्लीज हियर मी आउट, बहुत आसान है अब इसके बाद वाला जो टॉपिक है। यहाँ पे ही होता है बच्चा, चुन्नी सेड, चुन्नी कहता है 1958, मतलब क्या 58 का क्या मतलब है, इट मस्ट हैव बीन 58, और इज वॉज इट 59, कहता है यार 58 है 59 है क्या है मतलब, यू आर श्योर दैट आई डिड गो टू रांची, तो कहता है क्या तुम श्योर हो कि मैं रांची गया था। चुन्नीज लुक ऑफ अमेजमेंट वॉज नॉट अनमिक्सड विद वरी, चुन्नी जो है बिल्कुल भी ऐसा नहीं लग रहा था कि वो बहुत चिंतित हो या फिर अमेज्ड हो या फिर अट्रोशियस सिचुएशन में, नो इट वॉज इन द केस एट ऑल, ही वॉज नॉट इन अ हॉरिफिक स्टेट, ही सीम जस्ट फाइन By answering, giving answers to Bepin's quest. वो बोलता है, वो पूछता है 58 या 59, मतलब उसको ये तो डाउट हो गया कि यार मैं रांची तो गया हूँ, 58 59 ये तो पता नहीं, तो कहता है मतलब मैं रांची गया हूँ, पक्का तुम श्योर हो? तो चुन्नी ना बिल्कुल भी ऐसे मिक्सड वो नहीं है, एकदम कॉन्फिडेंटली वो बोलता है, डू यू मीन यू हैव डाउट्स अबाउट हैविंग गॉन एट ऑल? तो वो चुन्नी लाल बोलता है कि एक सेकेंड, तुम्हें लग रहा है तुम्हें बिल्कुल भी ज़रा सा भी डाउट है कि तुम रांची कभी गए ही नहीं हो, मतलब कि डू यू मीन, क्या तुम्हारा ये मतलब है कि तुम्हें डाउट हो रहा है जाने के बारे में? बिल्कुल भी डाउट है, मतलब बिल्कुल ही कोरा एकदम साफ है तुम्हारे दिमाग से, डिड आई गो, डू यू रिमेंबर क्लियरली? तो फिर पूछता है यार तुम्हें पक्का पता है मैं गया? पक्का मतलब एकदम पक्का? ऑफ एंड ऑन क्या होता है बेटा, नाउ एंड देन थ्रो योर माइंड बैक, इसका मतलब है थिंक बैक एंड रिकॉल द पास्ट। ऑफ एंड ऑन मतलब यू हैव बीन नोइंग मी ऑफ एंड ऑन, मतलब कि तुम मुझे काफ़ी टाइम से जानते हो, पहले भी जानते थे तब भी जानते हो, और ऑन एंड ऑफ अलग होता है, ऑफ एंड ऑन अलग है। फिर उसके बाद थ्रो योर माइंड यानी कि अपना दिमाग रिकॉल करो, चलाओ दिमाग, ठीक है, तेनाली रमन की तरह। अब चुन्नी ये सोचता है यार 58 59 मतलब कब गया था ये, बट वो बोलता है यार मैं रांची गया हूँ, कहता क्या मतलब, एक सेकेंड, हाँ तो तुम्हें क्या लग रहा है डाउट है इस बात पर कि तुम बिल्कुल गए ही नहीं हो? तो बोलता है पक्का, पक्का क्या हूँ, क्लियरली क्लियरली है या नहीं बताओ जी, जस्ट गिव मी सम सॉर्ट ऑफ कन्फर्मेशन यार, प्लीज यार। अब क्या होएगा, चुक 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 ट्रेन, अब तो उसका दिमाग और फिर रहा है कि अब मैं क्या करूँ, शुड आई जस्ट लिसन टू हिम हिज ओपिनियन, लिसन टू लाइक लिसन हिम आउट, और जस्ट नॉट डू एनीथिंग अबाउट इट, व्हाट शुड आई एग्जैक्टली डू, ही इज बींग स्केप्टिक। सो नाउ वॉट हैपन्स इज, चुन्नी सैट ऑन द सोफा, चुन्नी आराम से बैठ जाता है सोफा पे, फिक्स्ड बेपिन बाबू विद अ लॉन्ग हार्ड स्टेयर एंड सेड, आराम से जैसे सोफे की फोटो मैंने आपको यहाँ दिखाई ना अभी, चुन्नी आराम से सोफे पे बैठ जाता है, आराम से फिक्स करके अपने आप को और घूरने लग जाता है, एंड सैड, और कहता है बेपिन हैव यू टेकन ड्रग्स और समथिंग, क्या तुमने कोई ड्रग्स लिए हैं, कुछ नशीले पदार्थ लिए हैं, कुछ किया है क्या, हैव लाइक डिड यू इनटेक समथिंग दैट इज हैजार्डियस और हार्मफुल फॉर यू, ऐसा वो कहना चाह रहे हैं। देखो
तुम कुछ पिल्स ले रहे हो, ड्रग्स ले रहे हो, कुछ दवाइयाँ ले रहे हो क्या, ऐसे वो बोल रहा है। फिर क्या होता है बेटा, बहुत घूर के बोलता है, एज फार एज आई नो यू हैड अ क्लीन रिकॉर्ड वेयर सच थिंग्स वर कंसर्न। कहता है यार जितना मैं तुम्हें जानता था तुम तो क्लियर हो, वो भी और मजे लेने आ गया। कहता है तुम्हें याद ही नहीं है, ऑफकोर्स तुम गए हो, लेकिन क्या हो गया, मतलब दिमाग को खिसक गए हो, कुछ किया है क्या, कुछ हार्ड स्टफ का कुछ सेवन किया है क्या, किया है, क्योंकि जहाँ तक मुझे याद है तुम नहीं करते थे। आई नो दैट ओल्ड फ्रेंडशिप्स डोंट मीन मच टू यू। फिर वो बोलता है चुन्नी लाल आके कि सॉरी बच्चा, हाँ तो यहाँ पे ये बोलता है मुझे ये पता है कि जो ओल्ड फ्रेंडशिप्स है ना वो ज़्यादा तुम्हारे लिए मैटर तो नहीं करती है, ये बात तो मुझे पता है, बट एट लीस्ट यू हैड अ गुड मेमोरी। लेकिन मतलब कम से कम तुम्हारी मेमोरी तो अच्छी होती थी, तुम्हारी मेमोरी तो साफ होती थी। यू कैन नॉट रियली मीन दैट यू फॉरगॉटन अबाउट द रांची ट्रिप। तुम नहीं कह सकते हो कि तुम रांची के बारे में एकदम भूल गए यार। प्लीज़ यार, मतलब दोस्तों को कि कभी अहमियत नहीं रखी, वैल्यू नहीं किया, बट अपने ट्रिप्स को तो याद रख लेते ना यार, इट्स नॉट गुड एट ऑल। अब वो कह रहे हैं व्हाट इज दिस फॉर रियल, एम आई लिसनिंग इट टू द फर्स्ट टाइम और द एनथ टाइम, आई कैन नॉट टेक दिस एनी मोर, लिसन यू नो वॉट आई एम डन। ऐसा वो सोच रहा है कि अपने दिमाग में कि भाई मैं तो पागल हो जाऊंगा ये सब सोच के। सो बिपिन बाबू हैड टू टर्न अवे फ्रॉम चुन्नीज इनक्रेडुलस स्टेयर। इनक्रेडुलस क्या होता है, ये जो अजीब सा घूरने वाला स्टेयर जो है, शक करने वाला, डाउट करने वाला, गिल्ट भरा, इस स्टेयर से हटने के लिए, इस घूरपने से हटने के लिए बिपिन बाबू जो है दूर चला गया। ओके, इनक्रेडुलस क्या होता है, कॉन्स्टेंट एंड इन एन एब्जॉर्ड मैनर कोई स्टे कर रहा हो तो वो उसको अजीब लगने लग गया। फिर कहता है डू यू रिमेंबर वॉट माई लास्ट जॉब वॉज, आज चुन्नी लाल। चुन्नी लाल कहता है तुम्हें ये याद है कि मेरी पुरानी जॉब क्या थी, बताना जरा एक बार। ऑफकोर्स यू वर्क इन अ ट्रैवल एजेंसी। कहता है हाँ मुझे याद है, तुम ट्रैवल एजेंसी के लिए काम करते थे रेलवे में। यू रिमेंबर दैट एंड यू डोंट रिमेंबर दैट लाइक इट वॉज आई हु फिक्स्ड अप योर रेलवे बुकिंग फॉर रांची। तो कहता है तुम्हें ये तो याद है कि मैं ट्रैवल एजेंसी में था, लेकिन तुम्हें ये कैसे नहीं याद कि मैं ही था जिसने तुम्हारी रांची की रेलवे टिकट को बुक किया था। आई वेंट टू द स्टेशन टू सी यू ऑफ। मैं स्टेशन भी आया था तुम्हें बाय बाय टाटा बाय बाय अलविदा कहने के लिए। वन ऑफ द फैंस इन योर कंपार्टमेंट वॉज नॉट वर्किंग। तुम्हारा कोई भी फैन था जो इस तुम्हारे कंपार्टमेंट में था वो काम नहीं कर रहा था। आई गॉट एन इलेक्ट्रीशियन टू फिक्स इट। मैंने मुझे एक इलेक्ट्रीशियन को बुलाना पड़ा था इसको फिक्स करने के लिए, बताओ जी। तो बहुत कुछ हुआ था और तुम्हें ये तक नहीं याद कि तुम रांची गए, तुमने वहाँ इतनी सारी चीज़ें करी, तुम ट्रेन की तुम्हें तुम्हें सफ़र याद नहीं है जबकि मेरी पुरानी जॉब याद है। हाउ कैन दैट बी पॉसिबल। वही सोच रहा, मुझे बाकी सब कुछ याद है लेकिन मुझे ये क्यों नहीं याद कि मैं रांची गया था एंड आई हैव डन यू नो स्प्रेड अ लॉट ऑफ न्यूज़ आउट देयर। हाउ डू आई नॉट रिमेंबर दीज थिंग्स। ही इज जस्ट बींग टिपिकल, ओके, क्लासिक डिटेक्टिव। ओके, आगे क्या होता है बेटा, हैव यू फॉरगॉटन एवरीथिंग। अब वो पूछ रहा है उससे, क्या तुम सब भूल गए हो, वट एवर इज द मैटर विद यू, तुम्हारे साथ जो भी हुआ तुम सब भूल गए हो, क्या हुआ है ये, यू डोंट लुक टू वेल। फिर वो बोलता है चन्नी लालू से आके, यार तुम ठीक नहीं लग रहे हो, प्लीज़ प्लीज़ एक काम करो, यू नो मतलब तुम बिल्कुल भी ठीक तो नहीं लग रहे हो मुझे हालात से, होलिए से। बिपिन बाबू साइड एंड शुक हिज हेड। बिपिन बाबू ऐसे नीचे कर लेता, सर हाँ मैं क्या बताऊँ, आई एम सो सैड, आई एम सो शुक एट द मोमेंट एंड आई एम सो not feeling in pink of my health as you guys are, touch wood, but yes I am not feeling my best, I am not feeling myself lately, I've been working too hard। kehta yaar mujhe lag raha hai main bahut kaam kar raha hu aajkal, he said at last, kaam karne ke stress ki wajah se ho sakta hai, that must be the reason, shayad yahi reason ho, must see about consulting a specialist, shayad mujhe kisi specialist ko, kisi doctor ko dikha dena chahiye, okay। खुद ही अपने बारे में बोल रहा है, यार आई नीड टू टेक सम रेस्ट फॉर अ वाइल नाउ। ओके, ही थिंक्स ऑफ गोइंग ऑन हाइबरनेशन एंड थिंक पॉन्डरिंग अपॉन सेल्फ कंपैशन एट द मोमेंट। ओके, तो अब क्या होता है भाई, देखे ध्यान से, स्पेशलिस्ट को तो दिखाना है। अब वो बोलता है डाउटलेस इट वॉज बिपिन्स कंडीशन विच मेड चुन्नी लाल लीव विदाउट मैंशनिंग एनीथिंग अबाउट अ जॉब। डाउटलेस उसको कोई भी ज़रा सा भी शक नहीं है। वो कहता है बिपिन की जो कंडीशन है वो चुन्नी लाल छोड़ के उसे चला गया था, चुन्नी लाल लीव विदाउट मैंशनिंग एनीथिंग अबाउट अ जॉब। तो वो उसको लगता है यार कि वो रांची निकल गया और उसे बिपिन के और उसके चुन्नी लाल की जॉब के बारे में पता ही नहीं है बिपिन को। परेश चंदा वॉज अ यंग फिजिशियन। अब वो चला जाता है वहाँ से तो परेश चंदा की उसे याद आ जाती है, ठीक है,
तो परेश चंद्र जो एक बहुत ही ज्यादा यंग फिजिशियन रहे हैं, ही डिसाइड्स देन ऑफ यू नो लाइक विजिटिंग टू अ डॉक्टर, कंसल्टिंग अ डॉक्टर एंड गेटिंग हिमसेल्फ चेक्ड। तो अब क्या होता है, परेश चंदा एक बहुत ही यंग फिजिशियन है जिसकी ब्राइट आइज का जोड़ा है, बहुत ही बारीकी से वो पहचान सकते हैं, एंड अ शार्प नोज, उसकी नाक भी बहुत शार्प है। ही बिकेम थॉटफुल व्हेन ही हर्ड अबाउट बिपिन बाबू सिम्टम्स। वो बहुत कुछ सोचने लग गया जब वो बिपिन बाबू के सिम्टम्स के बारे में जोड़ता है। वो कहता है, यार ये बीमारी तो पहली बार देखी है। लुक डॉक्टर चंदा, सेड बिपिन बाबू डेस्परेटली। वो बोलता है, यार प्लीज, मतलब बहुत ज़्यादा तेज़ी से बोलने लग जाता है। यू मस्ट क्योर मी ऑफ दिस हॉरिबल इलनेस, आई कैन नॉट टेल यू हाउ इट्स अफेक्टिंग माई वर्क। वो कहता है, यार मुझे प्लीज़ बाहर निकालो इस बेकार सी, बहुत ही भयानक सी बीमारी से। मैं तुम्हें बता नहीं सकता मेरी मेंटल हेल्थ कितनी ज़्यादा अफेक्ट हो रही है सब चीज़ से। ओके तो बोलता है कि वो डेस्परेटली, यानी कि आउट ऑफ क्यूरियोसिटी, डेस्परेट तो पता ही होगा बेटा आपको। और कहता है, मुझे बचाओ, क्योर करो, मतलब बचाओ ऐसी इलनेस से, हॉरिबल इलनेस से। मैं बता नहीं सकता हूँ मेरा काम इससे कितना ज़्यादा अफेक्टेड है। ओके सो व्हाट हैपेंस नेक्स्ट, जैसे कि फॉर एग्जांपल कोई पेशेंट डॉक्टर के पास गया, वैसे वो पूछ रहा है डॉक्टर चंदा से। ओके सो व्हाट हैपेंस नाउ इज, ध्यान से देखना, दवाई देंगे वो कुछ। डॉक्टर चंदा शुक हिज हेड, वो अपना सर जो है एकदम हिलाते हैं। यू नो वॉट मिस्टर चौधरी, ही सैड। वो कहता है, तुम्हें पता है क्या मिस्टर चौधरी, वो कहता है, आई हैव नेवर हैड टू डील विद अ केस सच एज योर्स। मैंने ये पहली बार केस देख रहा हूँ कि एक इंसान टेप रिकॉर्डर की तरह एक रील भूल गया अपने लाइफ की, एक लाइफ का इंपॉर्टेंट पार्ट भूल गया है जो उसको याद ही नहीं है, बाकी सब कुछ याद है आगे पीछे का। फ्रैंकली दिस इज क्वाइट आउटसाइड माई फील्ड ऑफ एक्सपीरियंस। वो कहता है, यार असली मैं बताऊँ तो ये मेरे एक्सपीरियंस फील्ड के बाहर है बिल्कुल, ठीक है, ये मैं नहीं बता सकता, ह्यूमनली पॉसिबल नहीं है। बट आई हैव वन सजेशन, एक सलाह दूंगा। आई डोंट नो इफ आई वर्क, बट इट्स वर्थ अ ट्राई। मुझे नहीं पता ये काम करेगा या नहीं, बट कोशिश करते हैं, क्या पता काम आए ये जो कोशिश है। इट कैन डू नो हार्म, कोई बुराई भी नहीं होगी। तो बोलते, क्या क्या प्रैक्टिस है। बिपिन बाबू लीन फॉरवर्ड एंशियसली, कहते हैं आगे आके, हाँ बताओ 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 बताओ, जैसे मैं आगे आके बोल रही हूँ ना। तो लीन यानी कि झुकना, झुकना, ठीक है। एंशियसली यानी कि रिलेंटलेसली झुक जाता है। एज फार एज आई कैन मेक आउट, सेड डॉक्टर शंदा, जितना मैं बता पा रहा हूँ ना, एंड आई थिंक योर ऑफ द सेम ओपिनियन, यू मस्ट हैव बिन टू रांची। वो कहता है, हो सकता है यार तुम रांची गए हो, बट ड्यू टू सम अननोन रीजन, कोई अननोन कारण है, द एंटायर एपिसोड हैड स्लिप्ड आउट ऑफ योर माइंड। तुम्हारे दिमाग से फिसल गया है ये पूरा का पूरा एपिसोड, ओके, अपने दिमाग का। अब क्या होता है, वॉट आई सजेस्ट इज दैट यू गो टू रांची वंस अगेन। वो कहता है कि तुम जाओ एक बार, ऐसे बोलते हैं ना पेशेंट को, पुरानी चीज़ें दिखा दो तो शायद याद आ जाए। तुम रांची जाओ, क्या पता वहाँ जाके तुम्हें कुछ चीज़ें याद आने लग जाए। द साइट ऑफ द प्लेस मे रिमाइंड यू ऑफ योर ट्रिप, क्या पता वो नज़ारे तुम्हें तुम्हारे ट्रिप की याद दिला दें। दिस इज़ नॉट इम्पॉसिबल, हाँ तुम जा सकते हो वैसे भी। मोर दैन दैट आई कैन नॉट डू एट द मोमेंट, मतलब मैं नहीं कर सकता हूँ ऐसे। आई एम प्रिस्क्राइबिंग अ नर्व टोनिक एंड अ ट्रांक्विलाइजर। मैं तुम्हें एक नर्व टोनिक दे रहा हूँ तुम्हारे ब्रेन सेल्स को, तुम्हारे नर्व सेल्स को शांत करने के लिए, और एक ट्रांक्विलाइजर दे रहा हूँ यानी कि मेडिसिन जो स्ट्रेस और एनजाइटी से बिल्कुल छुटकारा दिलाए, रिड्यूस करे। ऑल राइट तो ये सारी चीज़ें अभी के लिए उसको अपना ये रेमेडी मिल गई है। स्लीप इज असेंशियल, सोना ज़रूरी है, और द सिम्टम्स विल गेट मोर प्रोनाउंस्ड, और ज़्यादा उबाले मारते हुए आ जाएंगे सिम्टम्स। वरना बिपिन बाबू फेल्ट सम वॉट बेटर दैन नेक्स्ट मॉर्निंग। बिपिन बाबू को थोड़ा अच्छा फील होता है आफ्टर ब्रेकफास्ट, ही ऑब्वियसली दवाई ले रखी, अच्छा ही फील होगा। तो ब्रेकफास्ट के बाद ही रैंग अप हिज ऑफिस, वो अपने ऑफिस गया, गेव सम इंस्ट्रक्शंस और कुछ काम दिया, एंड देन प्रोक्योर्ड अ फर्स्ट क्लास टिकट फॉर रांची फॉर द सेम इवनिंग। और अपने टिकट बुक कर ली, यानी कि मिल गई उसको फर्स्ट क्लास टिकट रांची के लिए उसी सेम शाम को। तो मतलब रांची के लिए निकल गया भाई, वो इतना शाना, इतना चंट निकला, इतना तेज निकला, दैट आई विल गो टू रांची एंड आई विल फाइंड आउट आफ्टर रेमिनाइजिंग एंड टचिंग एंड गेटिंग सेंस ऑफ ऑल दी मेमरीज दैट आई हैड स्वॉलोड अपॉन, या फिर दैट आई हैड फेल्ट इन द फॉर्म ऑफ टच एट दैट टाइम। ओके तो ये सब चल रहा है। सो दैट्स प्रीटी मच अबाउट इट फॉर द डे, आई गेस द लेक्चर हैज कम टू वर्ड्स एन एंड। डोंट फॉरगेट टू डाउनलोड द अनअकैडमी ऐप बच्चा, जिसमें कि आपको सारे लेटेस्ट फीचर Nidhi01 कोड अप्लाई करने पे मिल रहे हैं। ऐप जो है गूगल प्ले ऐप स्टोर दोनों पे अवेलेबल है, सारे लेटेस्ट फीचर्स फ्री में ट्राई करने के लिए। अगेन
Nidhi01 कोड लगाएंगे. थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग इन दिस सेशन. थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग मी आउट. डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू द चैनल An Academy Class Apart, and I will see you next time. And share, in short, to share this very session as well. Okay, bye bye. Thank you.